हेलो दोस्तों, मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। देखो ये मेरी 3 कैट है और देखिए इसका नाम झिलमिल रखा है। बहुत प्यारी बच्ची है और इसका देखो इसका नाम छोटू है और ये खुशी है। तीनों बहुत प्यारे बच्चे हैं। अभी ये लोग देखो खाना खा रहे हैं और देखिए जब इन लोग को खाना खाने का टाइम हो जाएगा तो ये मांगना चालू कर देते हैं। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय।